वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में गाइस। तो मैं हूं जेपी। दोस्तों आज में RTR 200 है, इसमें इंजन में साउंड है। पहले मैं बाइक को चेक कराता हूं, इसमें जो साउंड है वो दिखाता हूं आपको। साथ में जो 5वां गियर है, 5वें गियर में भी आवाज़ है गाइस। तो पहले मैं गाड़ी भाई आवाज़ सुनाता हूँ इसकी। साथ में दोस्तों ये ना इंजन ऑयल खा रही है। तो इंजन ऑयल खाने के कारण जो हमारा जो ये है, हमें इसका इंजन खोलना पड़ेगा, क्योंकि जो कह रहे हैं सर्विस कराते हैं तो 300-400 ml इसका ऑयल कम निकल रहा है। तो ये आए हैं इतनी दूर से जो हमारे पास इंजन का काम करवाने के लिए आए हैं। तो इसका इंजन फटाफट ओपन करवाता हूँ। ओपन करा के हम चेक करते हैं इसमें क्या क्या जो काम करने वाले हैं गाइस। और 5वां गियर मैंने बता दिया, 5वां गियर में इसमें साउंड है, एक बुरी तरह से साउंड है, गियर कटे हुए हैं। तो फटाफट ले चलते हैं वर्कशॉप के ऊपर। तो दोस्तों फटाफट इसको वॉशिंग पे भेज देता हूँ फटाफट पहले। सो गाइस ये RTR 200 बाइक नीचे ले आए हैं। इसमें 5th गियर में आवाज़ है, उसके लिए इंजन भी खोल रहे हैं। साथ में ये जो अपना इंजन ऑयल कम करती है हर सर्विस में 200-300 ग्राम। अभी इन्होंने सर्विस करवा के लाए हैं। फिलहाल जो इंजन ऑयल है इसके अंदर पूरा निकला है। सबसे पहले मैं इसका इंजन ओपन करवाया। इसमें जो 5th गियर में आवाज़ है उसकी 5th गियर के गियर कटे मिलेंगे। तो उस आवाज़ के लिए भैया आए हैं, काफ़ी दूर से आए हैं। मैं बता रहा था आपको, बरेली से आए हैं। ये हमारे ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, भैया का काम हम परफेक्ट करके दें गाइस। यहाँ से गाड़ी जो हमारी जो है ओके गाइस। अगर गियर हमारे मार्केट में मिल जाते हैं तो गाड़ी उसका मैं आज नहीं तो कल डिलीवर कर दूंगा कस्टमर को। अगर नहीं मिलते हैं गियर, क्योंकि TVS की जो बाइकें होती हैं उनके गियर में प्रॉब्लम मतलब बहुत कम आती है, ना के बराबर। सो गाइस इंजन को हमने ओपन करवा लिया है। इसी क्रैंक जो शाफ्ट है, क्रैंक शाफ्ट परफेक्ट है। गाड़ी इंजन ऑयल खा रही है। भैया ने पहले 1 साल पहले काम करवाया इंजन का। तो ये क्रैंक शाफ्ट है, क्रैंक में बिल्कुल प्ले नहीं है, क्रैंक ओके है। इंजन जो ओपन हुआ है मैन वो है 5th गियर में जो आवाज़ थी हमारी, दिखाता हूँ मैं। 5th गियर का जो ये गियर है काउंटर शाफ्ट का, ये कट गया बिल्कुल। ये देखो बिल्कुल परफेक्ट, ये बिल्कुल दांते बिल्कुल डैमेज हो गए इसके, दांते बिल्कुल ऐसे हो रहे हैं ख़त्म। इसके अपोजिट साइड वाला गियर है वो परफेक्ट है। ये अपोजिट साइड वाला गियर जो है ये मेन शाफ्ट का ये वाला गियर है, ये ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं गाइस, ये वाला। तो ये गियर देखते हैं अभी आज मिल जाता है तो हम गाड़ी को आज ही इसको फिट करेंगे। साथ में जो अपना इंजन ऑयल खा रही है ये तो किट चेंज करेंगे। कनेक्टर इसकी जो असेंबली है वो परफेक्ट है, तो ये असेंबली हम चेंज नहीं करेंगे, ये परफेक्ट है। हाँ ये ऑयल देखो, ऑयल की लीकेज आ रखी है ऊपर, जो गीलापन हो रखा, ऑयल खा रही है गाड़ी। तो कभी भी आप काम करवाते हो तो ये चीज़ें ध्यान देना, जब ओपन होता है इंजन ऊपर ऑयल नहीं आना चाहिए पिस्टन के। अगर यहाँ से साइडों से लीकेज आ रखी है तो रिंगों में दिक्कत है, पिस्टन रिंग में गैप, जो रिंगों में गैप आ जाता है तभी हमारा जो ऑयल लीकेज आती है। इसमें तो काफ़ी लीकेज है, दिख रहा है आपको। तो हम इसको पूरी सिलेंडर किट चेंज करेंगे, हम इसमें ना कि पिस्टन बो कराएंगे। तो ये क्रैंक करवा रहे हैं, साथ में हेड का काम भी करवाएंगे। हेड के अंदर दोनों 4 वाल है ये। तो हम इसमें गाइड चेक करेंगे, पहले गाइड चेक करके इसमें फिर अपना गाइड चेक करके फिर इसमें वोल नहीं चेंज करेंगे, साथ में टाइमिंग चेंज करेंगे। बाकी क्लच इसका परफेक्ट है, ये बिल्कुल परफेक्ट है क्लच। भैया ने बता रहे हैं कुछ दिन पहले ही क्लच प्लेट वगैरह चेंज करवाई इसकी। तो क्लच भी बिल्कुल प्लेट बिल्कुल परफेक्ट है, तो क्लच का काम हम नहीं कर रहे बिल्कुल। बाकी इसकी जो वोल किट है गाइस वो काफ़ी महंगी है, ये 1915 रुपये की वोल किट है। N9322 N9325 820 MRP RTR 200 की 4 वाल। कभी भी आप काम करवाते हो तो इंजन हमारा साफ़ होगा, तभी हमारी जो इंजन की वो लाइफ मिलेगी। और गाइस सो गाइस हमारी जो RTR 200 में थे जो साउंड था वो मैं प्रॉपर क्लियर नहीं कर पाया था आपको। जो इसमें जो प्रॉब्लम थी, हमारे जो ये टीथ हैं, जो 5वां गियर इसका टूट गया था, 5th गियर में जो आवाज़ आ रही थी उसके टीथ, जो गियर के टीथ है इसकी गियर के अंदर आ गए और इसमें अपने निशान आ गए। ये मेरे देखो नखुन के सामने जो टीथ हैं ये इसके ख़राब हो गए, जिसमें हमारे जो इंजन में अजीब तरह का साउंड हो गया था गाइस। तो ये गियर अलग से नहीं आता है, उसके लिए पूरी क्रैंक शाफ्ट चेंज करनी पड़ती है। तो मैंने अभी इसमें क्रैंक चेंज करवा रहा हूँ, क्रैंक दिखा रहा हूँ। ये देखो N90-20-390, ये 3802 रुपये MRP है, ये मैंने परचेज की है गाइस। ये इसमें क्रैंक है दोस्तों, ये क्रैंक
तो हमारे ये गियर इसके साथ ही इंस्टॉल हो गया है। तो ये पूरी चेंज करवा रहा हूँ क्रैंक शाफ्ट 3800 रुपये की। साथ में इसके जो सामने वाला गियर है जो क्रैंक बैलेंसर गियर में लगता है, तो ये गियर ये अलग से आ जाता है। ये 800 कुछ रुपये MRP का है, जिसकी 807 रुपये MRP, ठीक है, ओरिजिनल। तो ये बीच का जो होता है रोलर है ये इसी का लग जाएगा आपको, जो बैलेंसर गियर का है, ठीक है गाइज। तो ये दोनों चेंज करवाना, जो हमारा जो साउंड है वो परफेक्ट आएगा, कति न्यू ब्रांड जो बाइक होती है वैसा आएगा। साथ में करवा रहा हूँ सिलेंडर किट इंस्टॉल, क्योंकि कस्टमर आए हैं काफ़ी दूर से। तो ये पुरानी क्रैंक शाफ्ट है, इसको साइड में रख देते हैं हम, ये चेंज नहीं होने वाली है, ठीक है गाइज। बाकी इसका ये गाइड टूट गया था, ये परचेज़ किया है, ये भी काफ़ी परेशानी से मिला गाइज। 2-3 आइटम जो हमें काफ़ी घूमना पड़ा, बाइक मेरे से कम से यहाँ 10 से 15 दिन में यहाँ खड़ी हुई गाइज। जैसे कि एक तो ये गियर नहीं मिल रहा था मेरे को, साथ में क्रैंक शाफ्ट मिलने में काफ़ी दिक्कत हो रही थी। तो आखिर ऑर्डर में डलवा के तब ये ओरिजिनल पार्ट मैंने मंगवाया है शोरूम से गाइज, ठीक है। तो ऐड हमारा वाल वगैरह इसमें डाल के वो करवा दिए हैं। बाकी बैरिंग चेक करने हैं, इसमें ऑयलिंग वगैरह करवानी है। सारे बैरिंग परफेक्ट हो गए हमारे, सारे बैरिंग ऑयलिंग करके साफ़ सुथरा करके तब फिट करेंगे। और हाँ गाइज, अगर आपको पार्ट परचेज़ करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा जो सर्विस सेंटर का नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, उस पर वो कर देना। नहीं तो ऑनलाइन स्टोर का लिंक है, वहाँ जाके आप कोई परचेज़ करना चाहते हो तो परचेज़ कर सकते हो, अगर आपको कोई पार्ट नहीं मिल रहा है अपने एरिया में गाइज, ठीक है। तो फटाफट फिट करते हैं। इंजन ऑयल ये 1200 ml वेलोलिन का यूज़ कर रहा हूँ गाइज मैं, ठीक है। तो फटाफट फिट करते हैं इसको, और जो गाड़ी स्टार्ट होने के बाद आपको साउंड सुनूंगा गाइज। और हाँ, फिटिंग का ऑलरेडी मेरे चैनल पर एक वीडियो है, उसका लिंक आई बटन में डाल दूँगा, वहाँ जाके आप चेकआउट कर लेना, अगर आप 8 या 200 का फुल इंजन की फिटिंग देखना चाहते हैं तो, ठीक है गाइज। तो फटाफट फिट करते हैं इंजन को और असेंबल करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ गाइज। सो गाइज, हमारी जो 8 या 200 है वो तैयार हो चुकी है इंजन होके। गाड़ी पहले स्टार्ट करके दिखाता हूँ और इंजन का साउंड सुनाता हूँ गाइज। तो दोस्तों, इसमें जो हमारा इंजन का साउंड है बिल्कुल नई जैसी बाइक का हो गया। और अभी जो हमारे कस्टमर हैं भैया, वो भी बिल पेड करने के लिए गए हुए हैं। और जो इसमें टोटल खर्चा कितना आया है फुल इंजन का, जो आप लोगों को दिखाया, मैंने क्रैंक भी चेंज किया है, क्रैंक बैलेंसर भी चेंज किया है, काफ़ी खर्चा आया है इसमें। बाकी कस्टमर ने ऊपर उसके बाद भी काम करवाया है, जो फ्रंट के ब्लिंकर हैं ये चेंज करवाए हैं, और 1-2 छोटा मोटा काम करवाया उन्होंने। तो टोटल इसका एस्टिमेट कितना आता है अब भैया से ही बात करेंगे एक बार आने के बाद। वो एक्चुअली कैश काउंटर पे गए हैं इसकी पेमेंट करने के लिए गाइज। भैया अभी टेस्ट ड्राइव के लिए गए, उसके लिए थोड़ा फीडबैक लेंगे उनसे। ठीक चल रही है भाई? थोड़ा ये बताओ कैसे चल रही है बाइक मस्त चल रही है सर, बढ़िया चल रही कहाँ से आए हो आप वैसे? है। मैं बिलसी डिस्ट्रिक्ट बनाए बिलसी से आया हूँ सर। बाइक इतनी दूर मेरे पास कैसे पहुँचा? भाई अच्छा लगता है, काम अच्छा होता है, वीडियो में सब जो दिखाई जाती है वही काम होता है यहाँ पर। काम भी बढ़िया, पैसे भी सही लगते हैं। अब टोटल खर्चा कितना आया आपकी बाइक में? मेरा 15,000 आया है। उसमें क्या क्या मतलब वो हमारे काम में जो देखते हुए आप मतलब कितने नंबर देना चाहोगे? कोई टेस्ट ड्राइव भी है? मैं तो फुल में फुल देना चाहूँगा सर, मैं तो फुल में फुल देना चाहूँगा सर। फुल में फुल देना चाहोगे? छोड़ के गए थे आपको बाइक में कितने दिन डिलीवरी हुई है? आपको डिलीवरी कितने दिन में बाइक हुई है? वो बाइक में काफ़ी वो सामान था, इसलिए ज़्यादा टाइम लग गया। वैसे थोड़ा बहुत होता तो जल्दी मिल जाती 15 दिन लगे कम से हाँ, कम। वो भी कारण था क्रैंक साफ नहीं हाँ, वो भी सामान ना मिलने पर, हाँ। चलो ठीक है भाई। तो थोड़ी बाइक आपने आराम से चलानी है, पहली सर्विस थोड़ा ना किसी अच्छे सर्विस सेंटर पे कराना है। नहीं, मैं यहीं पर आ जाऊँ सर। यही पाओगे? चलो ठीक है, ओके, मिलते हैं पहली सर्विस पर।